हाँ पापा, हाँ मंदिर में है, मंदिर में। अरे नहीं, झूठ क्यों बोलेंगे, मंदिर में है। हाँ मंदिर में है, मंदिर में। अरे नहीं नहीं, किसी के साथ मॉल में नहीं आए हुए हैं। मॉल में नहीं, नहीं मॉल में नहीं आए हुए हैं। अरे हाँ सब्जी मंडी में है। नहीं पापा झूठ नहीं बोल रहे, सब्जी मंडी में है। हाँ अरे सब्जी मंडी में है। ए आलू ले, गोभी ले। हाँ सर। हेलो, क्या मेरे पास ज़्यादा नहीं है? हाँ हाँ ट्यूशन में है पापा। अरे नहीं झूठ नहीं बोले, ट्यूशन में। हाँ ट्यूशन में। अरे सच में, मॉल में कहाँ रहेंगे, ट्यूशन में। हाँ अभिषेक राजीव सब आया हो। तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर भाई। एक्सक्यूज मैम, ये वॉशरूम किधर है? किधर? किधर? नो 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 नो। हेलो। हाँ पापा, नहीं बाहर मॉल नहीं आए हुए हैं। हाँ कहाँ पर आए हुए आप? हाँ जागरण में जा रहे हैं। नहीं तो हम तो निकले। हाँ हम जा रहे हैं। हाँ एक मिनट, कुछ यहाँ कुछ हो रहा है। एक्सक्यूज मी, बोले यहाँ कुछ गन दे रहा है क्या? नहीं तो यहाँ पे आपको कुछ गन नहीं दे रहा है? नहीं। हाँ लेकिन अब देगा, देखिए। जागरण में जा रहे हैं। अरे नहीं, कहीं किसी के साथ घूमने नहीं। इधर आई। हाँ देखिए, जागरण में आए हुए, नहीं कहीं पे आए हुए। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। हाँ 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 ठीक है, हम कॉल करते हैं आपको बाद में। मज़ा आया। ओम तुरतुरी इधर आसपास में कोई वॉशरूम है? वॉशरूम नहीं है। नो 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 नो। चाचा ये बाथरूम कहाँ है? बहुत जोर से लगा है। अरे बोले ना कहाँ है इधर? बहुत बिरयानी खाए थे उधर। हाँ भाई, पेट में पूरा एकदम गैस भर गया है। ये इधर वॉशरूम किधर है? कैमरा तो खूब भारी। वॉशरूम, थैंक यू थैंक यू। No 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 no।